बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मलक सरफराज आइली, आप देख रहे हैं मलक देसी पकवान। जी हाँ, माशाल्लाह आज हम आपके लिए बहुत ही ज़बरदस्त कावा लेके आए हैं। मौसम चेंज हो रहा है, नज़ला, ज़ुकाम, रेशा, छाती पे रेशा जम जाता है। माशाल्लाह इन सब चीज़ों का हल जो है मैं लेके आऊँ। ये 1 कप हमने पानी का ऐड कर दिया माशाल्लाह। तो माशाल्लाह ये देखें 1.5 कप जो है हमने पानी का ऐड कर दिया है। तो ये माशाल्लाह हमारे पास है, ये 6 से 7 टुकड़े हैं अपना अदरक के। और ये हमारे पास है एक बड़ी इलायची, ठीक है, एक दालचीनी का टुकड़ा है, 4 अदद लौंग है हमारे पास छोटे वाले। तो 1 चुटकी है कलौंजी की। कलौंजी हम इसलिए डाल रहे हैं क्योंकि अल्लाह का हुक्म है कि एक मौत से अलावा हर बीमारी का इलाज है इसमें, ठीक है। ये 4 चीज़ें हमने इसमें ऐड कर दी। तो 1/2 चम्मच इसमें हम सौंफ का ऐड कर रहे हैं। ये देखिए माशाल्लाह 1/2 चम्मच सौंफ का ऐड कर दिया। तो 1/2 टीस्पून हम मुलट्ठी का ऐड कर रहे हैं इसमें। बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ है, बहुत फ़ायदे हैं इसके भी। तो इसको माशाल्लाह हम अच्छे तरीके से पकाएंगे। तो माशाल्लाह 1 चम्मच भर के हम शक्कर का यूज़ कर रहे हैं। तो अगर आप ऐसे पी सकते हैं कोई मसला नहीं, शक्कर ना डालें तो शहद भी यूज़ कर सकते हैं आप इसकी जगह, लेकिन हम शक्कर यूज़ कर रहे हैं। शक्कर का ज़रा टेस्ट अच्छा आ जाता है, ठीक है। तो माशाल्लाह बहुत ही टेस्टफुल भी बनेगा और बहुत ही जायकेदार भी हमारा कावा बनेगा इंशाल्लाह। नज़ले, ज़ुकाम ख़त्म, छाती के रेशे ख़त्म, तो इंशाल्लाह फ्रेश हो जाएंगे आप। तो अगर हमारे चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में घंटी का बटन भी दबा दें ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो माशाल्लाह कावा जो हमारा है तैयार हो गया है माशाल्लाह। तो तकरीबन 5 मिनट आपने इसको पकाना है लो फ्लेम पे, ठीक है। तो कावा माशाल्लाह हमारा तैयार हो गया है। तो माशाल्लाह ये देखें कावा हमारा जो है बहुत अच्छे तरीके से पक चुका है। बहुत ही ज़बरदस्त और बहुत ही टेस्टफुल हमारा कावा बना है माशाल्लाह। ये देखें माशाल्लाह नज़ले, ज़ुकाम, रेशे हर चीज़ ख़त्म माशाल्लाह। मिलते हैं ऐसी कोई नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा।